हेलो मिस्टर बिहारी, प्लीज पिक अप द कॉल। बिहारी जी, आपके चाहने वाला का कॉल आया है, कृपया एक नजर अपना फोन पर दीजिए। कोई आपसे अर्जेंट बात करना चाहते हैं बिहारी जी। देख लीजिए फोन पर किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस्टर बिहारी, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जहां भी बिहारी जी, कृपया अपना कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। प्लीज पिक अप द कॉल बिहारी जी, कृपया अपना कॉल उठाइए।